Today is 10th of August 2020 and the day is Monday. Student, today we will read some words and the sound of vowel A with silent E. बच्चों, आज हम कुछ शब्द पढ़ेंगे जो कि वॉवल ए से होते हैं, लेकिन उनमें जो ई वॉवल होता है वो साइलेंट होता है ना। अभी तक हमने ए, ई, आई, ओ, यू जो साउंड है, स्वर है, उनके वर्ड्स पढ़े हैं। लेकिन आज जो मैम आपको शब्द पढ़ाएंगी बच्चों, उसमें हम ए जो साउंड है उसका तो हम उच्चारण करेंगे, लेकिन जो साउंड ऑफ ई है उसको हम मौन रखेंगे, यानी कि साइलेंट रखेंगे। ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट हियर सम वर्ड्स। दैट फर्स्ट इज, here are some pictures given to you with the words। यहाँ पे आपको कुछ पिक्चर्स दी गई हैं और उनके साथ ही आपको उन पिक्चर्स के नेम भी दिए गए हैं, है ना। तो फर्स्ट इज CANE, कैन, जो केन होती है जिसे सुगर केन कहते हैं। गन्ना आप बड़ी ई साउंड में आपने पढ़ा होगा, ईख, है ना, बड़ी ई से ईख। तो ये क्या है, ईख है, जिसे हम केन कहते हैं, है ना। सेकंड पिक्चर है बैल, BALE, बेल। बेल कहते हैं हम बकेट के लिए, बाल्टी के लिए, जो कि वाटर कैरी करने के लिए यूज़ की जाती है। ओके। थर्ड पिक्चर है DATE, डेट। डेट कहते हैं खजूर के लिए, है ना। फोर्थ है FACE, फेस। फेस मतलब चेहरा। RACE, रेस। रेस मतलब दौड़ना, दौड़ लगाना, है ना। और लास्ट पिक्चर है CAKE, केक। केक जो हम अपने बर्थडे में आप लोग कट करते हैं, उसे खाना बहुत पसंद है आपको, केक, है ना बच्चों। ओके, नाउ हियर आर सम मोर वर्ड्स गिवन टू यू and today we will read and learn these words. The first is BALE, bale, TALE, tail, PALE, pal, TALE, tail, SALE, sail, MALE, male, WHALE, whale, LANE, lan, SANE, san, PANE, pan, CANE, can, BANE, ban, CASE, केस। इसमें देखो ए साउंड तो हम बोल रहे हैं, लेकिन जो ई साउंड है वो साइलेंट हो गया है, CAKS, केस। और उसके बाद ई भी है, लेकिन ई का उच्चारण हम नहीं कर रहे हैं। ओके स्टूडेंट, CASE, केस, BASE, बेस, LACE, लेस, FACE, फेस, PACE, पेस, RACE, रेस, MAKE, मेक, LAKE, लेक, ल पे एक ही मात्रा, ले, और फिर क, लेक। और ई जो है वो छुप गया है, साइलेंट हो गया है ना। WAKE, वेक, व ए क, वेक, बेक, बेक, BAKE, बेक, SAKE, सेक, SNAKE, स्ने, स्नेक, SNAKE, स्नेक, SHKE, शेक, LAME, लैम, GAME, गेम, SAME, सेम, TAME, टैम। टैम कहते हैं पालतू के लिए, है ना। जैसे पेट एनिमल्स होते हैं, डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं, ऐसे ही टेम एनिमल्स होते हैं। NAME, नेम, नेम, नाम। FLAME, फ्लेम, FRAME, फ्रेम, फ्रेम, फ्रेम। LATE, लेट, लेट, लेट। HATE, हेट, MATE, मेट, FATE, फैट, फेट। फेट कहते हैं किस्मत को, है ना। RATE, रेट, GATE,
गेट, PLATE प्लेट, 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 SLATE स्लेट, स्लेट. Now students, here are I have given you 6 words that you have to write in your notebook, and that is CANE cane, BALE bale, DATE date, FACE face, RACE race, and CAKE cake. Now student, here a sound of EA. EA ई. देखो बच्चों, जब वॉवल ई और ए एक साथ में आते हैं, उसमें ई पहले आता है और ए बाद में आता है, तो इस ई ए साउंड को हम बड़ी ई के रूप में उच्चारण करते हैं. जैसे यहाँ पे आपको कुछ पिक्चर्स दी गई हैं और नीचे कुछ वर्ड्स भी दिए गए हैं, तो हम इन वर्ड्स को देखेंगे, पढ़ेंगे और इनका उच्चारण करेंगे. तो फर्स्ट पिक्चर है CLEAN, सी क ल पे. अब देखो ई ए जो वॉवल है ये कंबाइन में लगा है, तो इसे हम बड़ी ई के रूप में उच्चारण करेंगे और फिर ये ल पे बड़ी ई की मात्रा लग जाएगी, तो क्ली क्या हो जाएगा, क्ली. और एन है तो न, क्लीन क्या हो जाएगा, यस, CLEAN क्लीन. सेकंड पिक्चर है ब. अब बा पे देखो ई ए बड़ी ई की मात्रा लग गई और फिर है के, बीक. फिर थर्ड है SEA स पे बड़ी ई की मात्रा, सीट, सीट. WEAR, अब EAR ईयर और वियर, व. फिर है ट पे बड़ी ई की मात्रा, TEAM टीम. फिर है MEAL म पे बड़ी ई की मात्रा, MEAL म में बड़ी ई की मात्रा, एल जो है ल, मील. Now here are some more words given to you, and that we will read and also learn these words. The first is DEAL, ड में ई की मात्रा, ल. डील, बड़ी ई की मात्रा और ल. फिर है डील. PEAL, पील. स्टील. फोर्थ है EAST, ईस्ट, है ना. ईस्ट जो है एक डायरेक्शन है जहाँ पे सन जो है राइज होता है. आफ्टर दिस YEAR, ईयर, ईयर, ठीक है. वाई को हम ही पढ़ते हैं तो ईयर हो जाएगा, है ना. फिर है TEAR, ईयर, ट पे छोटी की मात्रा, एयर, टीयर. फिर है BEAK, बीक. BEAT, बीट. FEAST, ईस्ट, फीस्ट. YEAST, ईस्ट. BREAM, ब्र. ब्रीम. CR, र पे बड़ी ई की मात्रा और फिर म, क्रीम. DR, र पे बड़ी ई की मात्रा और फिर म, ड्रीम. ST, और ट पे बड़ी ई की मात्रा फिर म, स्टीम. SEAT, सीट. HEAT, ह पे बड़ी ई की मात्रा, ट, हीट. फ पे बड़ी की मात्रा, ट, फीट. M, EAET, मीट. NEA, ईट, नीट. BLEAT, ब्ल. ल पे बड़ी ई की मात्रा, ब्लीट. PLEA, प्लीट, प्लीट. WH, ह पे
बड़ी की मात्रा wheat, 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 wheat मतलब गेहूँ. Now student, here are your sound of EA vowel. Okay, now you will do also this sound of EA words in your notebook, and that is CLEAN, clean, BEAK, beak, SEAT, seat, WEAR, wear, TEAM, team, MEAL, meal. Students, here today we have studied the word, the sound of vowel A with silent E, and that is cane, bell, date, face, race, and cake. And after this we have studied the sound of EA, and that is CLEAN, clean, BEAK, beak, SEAT, seed, WEAR, wear, TEAM, team, MEAL, meal. And now student, you have to write both these sound words in your notebook in beautifully cursive writing. Okay student, and you have to learn also these words. Now student, it's enough for today. Thank you and have a nice day.